ये पीसी बिना ग्राफिक्स कार्ड का, लेकिन इसमें सब काम हो जाएगा। कुछ भी? अरे नहीं भाई, इसमें रेडियन का वेगा ग्राफिक्स है जो बहुत अच्छा होता है। तुम्हें कैसे पता चला? कस्टमर खुद बोला भाई। Ryzen 7 5700G 16GB रैम और 500GB का SSD के साथ सिस्टम चाहिए। आज भी ना देर की, वो डायरेक्ट असेंबल करके रेडी कर दिए। इसमें कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर और जानकारी के लिए बता दे, ये 4K मॉनिटर। ये पूरा पीसी का सेटअप लगभग 60,000 के अंदर आ गया था और कस्टमर को 4K मॉनिटर ही चाहिए था, चाहे कुछ हो जाए। कस्टमर फ्यूचर में तो हेवी ग्राफिक्स कार्ड भी लगा लेंगे, अभी के लिए तो बहुत है। खैर आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।